टॉफी वाली बारिश। एक सुबह माया के शहर में अजीब सी बारिश होने लगी। आसमान से जेली बीन और रंग बिरंगे टॉफियां गिरने लगीं। बादल रुई जैसी गुलाबी कैंडी के बने थे और सड़कों पर बनी छोटी छोटी पानी की झीलें चॉकलेट मिल्क में बदल गईं। शहर के मेयर ने उस दिन को घोषित कर दिया, मीठा दिवस। सब ने टॉफियों से बने छाते लेकर नाचना शुरू कर दिया और पूरा शहर हंसी और मिठास से भर गया।